डीजे संतोष टीकमगढ़। डीजे संतोष टीकमगढ़। सांबा, कितना इनाम रखे है सरकार हम पर? पूरे 50,000। कितने आदमी थे? 2 आदमी। और तुम थी क्या समझ कर आए थे कि सरदार बहुत खुश होगा? तबासी देगा क्यों? सुना, इसकी सजा मिलेगी, बराबर मिलेगी। हमको नहीं पता, हमको कुछ नहीं पता। बच गया साला, तेरा क्या होगा कालिया?